गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, वेलकम टू डू फ्लाई जेई नीट एंड वेलकम विद पॉजिटिव एनर्जी। सो मेरे प्यारे बच्चों, आज हम टॉपिक जो लेने चल रहे हैं मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ द मैटर लेने चल रहे हैं, उसमें पिछले 15 सालों में जो भी MHCET के प्रॉब्लम्स आए हैं वो एक एक प्रॉब्लम हम सॉल्व करते हैं। तो स्टे ट्यून विद डू फ्लाई जेई नीट। सो लेट अस सॉल्व क्वेश्चन नंबर 1। इफ इन अ वायर ऑफ यंग्स मॉडुलस वाई longitudinal strain is x, is produced then potential energy stored its unit volume will be, options are given। so आपको क्या पता है, put energy stored, energy जो stored होती है, energy stored per unit volume की बात कर रहे हैं। energy stored per unit volume is nothing but half into stress मल्टीप्लाइड बाय स्ट्रेन। अब स्ट्रेस और स्ट्रेन में क्या रिलेशन है, यंग्स मॉडुलस जो होता है वाई, दैट इज नथिंग बट स्ट्रेस डिवाइडेड बाय स्ट्रेन। सो यहाँ पे स्ट्रेस को इलिमिनेट करना है, हमारा जो आंसर है वो सिर्फ और सिर्फ एक्स वाई का फॉर्मेट है, तो हम स्ट्रेस को इलिमिनेट करते हैं। स्ट्रेस इज इक्वल टू वाई इंटू स्ट्रेन, सो वी कैन, स्ट्रेस कैन बी रिटन एज वाई इंटू स्ट्रेन। So 1/2 stress in the place of stress, that is y into strain multiplied by strain, to strain का square। So 1/2 into y into strain, strain is represented by x, alright? So it means x square। So our answer is yx square by 2। So yx square by 2, option C would be the correct one। Yes, yx square by 2। So let us solve question number second। Question number second, in 2009 MHCET का question है, कह रहा है कि 5 meter long aluminium wire, its Young's modulus are 7×10⁻¹⁰ न्यूटन पर मीटर स्क्वायर ऑफ द डायामीटर ऑफ 3 mm, सपोर्टेड अ 40 kg मास इन ऑर्डर टू हैव द सेम एलोंगेशन, आस्किंग फॉर द सेम एलोंगेशन इन द कॉपर वायर एंड इट्स यंग्स मॉडुलस इज गिवेन 12×10⁻¹⁰, दिस इज 10⁻¹⁰ न्यूटन पर मीटर स्क्वायर ऑफ द सेम लेंथ, length is same, under the same weight, weight is same, then diameter should be, so elongation, for the elongation, that is, आप जानते हैं कि जो Young's modulus होता है, that is stress over strain, and stress is nothing but force divided by area, and strain is nothing but delta L over L, so F L upon A delta L, so A is nothing but F L over pi by 4 d square into delta L, so asking for the same elongation, Young's modulus is different, so delta L should be F L over 4FL over pi d square into y। तो यहाँ पे क्या क्या चीज़ें सेम दिया है, क्या क्या चीज़ें सेम दिया है, सेम लेंथ है, मतलब L should be same, under the same weight, force should be same, and diameter is different, Young's modulus is different, and same elongation, elongation is same, so we need to find out diameter। So it means d square inversely proportional to 1/y, if delta L is same, F is same, L is same, pi is constant, 4 is constant, it means d1 by d2 is nothing but y2 by y1, so d1 we know, diameter we know, that is 3 mm, 3 into 10⁻⁻⁰
टू डिवाइडेड बाई डी टू वी नीड टू फाइंड आउट एंड वाई टू इज हाउ मच वाई टू इज नथिंग बट 12 इंटू 10 टू द पावर 10 एंड वाई वन फॉर एल्यूमिनियम वायर 7 इंटू 10 टू द पावर 10 सो वाई टू 12 इंटू 10 टू द पावर 10 अपान 7 इंटू 10 टू द पावर 10 आफ्टर सॉल्विंग दिस सो डी टू बिकम्स इट इज अप्रॉक्सीमेट वैल्यू डी टू बिकम्स 2.3 इन दी ऑप्शन देर आर फोर ऑप्शन आर गिवेन सो अप्रॉक्सीमेट वैल्यू इज 2.5 सो दिस इज इन mm दिस इज इन mm ऑल राइट सो ऑप्शन सी इज करेक्ट वन सो लेट अस दिस क्वेश्चन इज फ्रॉम 2019 MSCET ऐसे ही बने रहें और MSCET के सारे प्रॉब्लम पिछले 15 सालों में चैप्टर वाइज सॉल्व कर रहे हैं तो अगर आप चैनल पे नए व्यूवर्स हो जा करके प्लेलिस्ट में सारी सीरीज देख सकते हैं सारी चैप्टर वाइज सॉल्यूशन हर पूरे फिजिक्स का दिया हूँ सो इन क्वेश्चन नंबर 9 फॉर ए गिवन मटेरियल द यंग्स मॉडुलस इज 2.4 टाइम्स डेट ऑफ मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी इट्स पॉइजन For a given material, the Young's modulus is 2.4 times that modulus of rigidity. Its Poisson ratio is. There are four options given. So you know Young's modulus is 2 sigma 1 minus 2 eta 1 plus sigma, where sigma is Poisson's ratio, and In the question given 2.5 times of modulus of rigidity and eta is modulus of rigidity. So 2.5 times modulus of rigidity Young's modulus. This is 2 eta 1 plus sigma. Eta and eta will get cancelled out. So 1.2 is 1 plus eta. So eta becomes 0.2 and sigma becomes 0.2. So which option is correct? Option D is correct. So stay tuned with Edu Fly JEE NEET. आपको proper content MSCET का chapter wise पूरा 15 साल का solve कर रहे हैं. So in question number 4 जो कि 2010 में आया है कह रहे which of the following relation is true? चार options दिए थे. Basically इसको बोलते हैं Young's modulus of elasticity. This is modulus of rigidity. And sigma is nothing but Poisson's ratio. So आपके पास direct relation कौन सा आता है? That is Young's modulus is equal to 2 eta 1 plus sigma, where eta is the modulus of rigidity and sigma is the Poisson's ratio. So option D would be the correct one. So 2010 में question आया है जो कि ये बोल रहा है कि फोर वायर्स ऑफ द सेम मटेरियल एक ही मटेरियल है चार वायर है उसके आर स्ट्रेस्ड बाय द सेम लोड मतलब एफ की वैल्यू सेम है विच वन ऑफ देम विल एलोंगेट मोस्ट का मतलब किसमें सबसे ज़्यादा एलोंगेशन होगा ऑफ देयर डायमेंशंस आर फॉलोज सो चार ऑप्शंस दिए हैं तो चारों में ये एल दिया ये आर दिया इसका एल दिया आर दिया तो इसमें एलोंगेशन अगर आप देखें एफ एल ओवर ए ई होता है डेल्टा एल अगर हम बात करें तो बेसिक कॉन्सेप्ट पकड़ते हैं वाई बराबर आपने क्या पढ़ा था स्ट्रेस ओवर स्ट्रेन पढ़ा था यही है ना अब ये कह रहा है स्ट्रेस क्या होता है फोर्स अपान एरिया अपान स्ट्रेन क्या होता है डेल्टा एल ओवर एल या डेल्टा एल बराबर हम क्या बोल सकते हैं एफ एल ओवर ए इंटू वाई कह रहा है कि फोर्स सेम है Under the same material, मतलब Young's modulus of the material should be same. So there are four different wires. We need to find out the maximum elongation. So F and Y become same. It means it depends on area means nothing but pi by 4 d square. या pi r square, pi into r square, r दिया है pi r square. So
आर बाई पाई इज कॉन्स्टेंट, तो एल बाई आर स्क्वायर का रेशियो जिसका ज़्यादा होगा उसमें एलोंगेशन ज़्यादा होगा। सिंपल बेसिक कॉन्सेप्ट, जिसमें एल बाई आर का रेशियो ज़्यादा होगा उसमें ज़्यादा एलोंगेशन होगा। सिंपल देखें, अगर यहाँ पे एल बाई आर स्क्वायर करते हैं, यहाँ पे एल बाई आर स्क्वायर तो वैल्यू कितनी 100/100 सेंटीमीटर है, तो इसको क्या करें 100 सेंटीमीटर को एमएम में कर लें तो ये 1000 हो जाएगा। 1000 डिवाइडेड बाई 1, एल बाई आर स्क्वायर, आर की वैल्यू 1, 1 का स्क्वायर 1, यहाँ पे ये क्या हो गया डेल्टा एल 1। ऐसे एल बाई आर स्क्वायर की वैल्यू पाई, हम पाई भी कांस्टेंट है, यहाँ पे आ जाएं डेल्टा एल 2 क्या हो सकता है एल बाई आर 2 का स्क्वायर, ये वैल्यू कितनी 2000 डिवाइडेड बाई, सो दिस इज आल्सो इन एमएम नॉट इन सेंटीमीटर, सो यस दिस इज सेंटीमीटर, यस ऑल राइट दिस वन इज सेंटीमीटर, सो 2000 डिवाइडेड बाई 9 mm, सो दिस इज डेल्टा एल 2। सिमिलरली डेल्टा एल 3 इज हाउ मच 3000 डिवाइडेड बाई 9, एंड डेल्टा एल 4 इज नथिंग बट 4000 डिवाइडेड बाई 16। अब इसमें से कौन सी क्वांटिटी ज़्यादा बड़ी है, सिंपल बेसिक कॉन्सेप्ट, ये 1000 आ रहा है, ये 2000/9 तो ये छोटा हो जाएगा, ये 3000/9 ये भी छोटा है, 4000/16, सबसे बड़ी क्वांटिटी कौन सी है डेल्टा एल 1, सो ऑप्शन ए वुड बी दी करेक्ट वन। सिंपल बेसिक कॉन्सेप्ट को यूज करते हुए उड़ाते हैं क्वेश्चन को, सो वी विद कंटिन्यूड विद क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन नंबर 6 में क्या बोल रहा है, द यंग्स मॉडुलस ऑफ ए मटीरियल ऑफ द वायर इज वाई, इफ द अंडर स्ट्रेस इज एस, द एनर्जी स्टोर्ड पर यूनिट वॉल्यूम इज, एनर्जी स्टोर्ड का फार्मूला आपके पास U बराबर क्या पता है, एनर्जी स्टोर्ड पर यूनिट वॉल्यूम होता है हाफ इंटू स्ट्रेस इंटू स्ट्रेन, ये बेसिक कॉन्सेप्ट है। अब हमें जो भी कॉन्सेप्ट यहाँ पे जो भी दिया है क्वांटिटी, वो स्ट्रेस और यंग्स मॉडुलस का वैल्यू दिया है, तो हम स्ट्रेन को क्या करेंगे इलिमिनेट करेंगे, तो हमें जैसे पता है स्ट्रेस यंग्स मॉडुलस बराबर स्ट्रेस डिवाइडेड बाय स्ट्रेन, ऑलराइट, तो हमें स्ट्रेन बराबर क्या हो जाएगा, स्ट्रेन इज इक्वल टू स्ट्रेस डिवाइडेड बाय यंग्स मॉडुलस, सो विद रिप्लेस द वैल्यू ऑफ स्ट्रेन इन द अबव इक्वेशन 1 into stress into strain, in place of strain value क्या रख देंगे stress divided by Young's modulus, so how much value that we are getting stress का square divided by Young's modulus, and stress is represented by S only, so 1/2 S square by Y, so is there any option, yes S square by 2y, option B would be the correct one. So let us continued with question number 7, which comes in 2011 papers. Alright. So in question number 7, the load versus elongation graph of the four wires of the same material. Same material means Young's modulus should be same. The thinnest wire is, thinnest wire means कौन सा elongation कम होगा, तो अगर same load के corresponding अगर इसका हम graph देखें for the same load, suppose ये चार wires दिए थे, अगर इसको elongate कर लें, there are four wires which is represented A B C D, so this one is the load versus elongation delta L, तो कह रहा है कि कौन सा वायर में सबसे कम एलोंगेशन होगा, तो अंडर द सेम लोड सो दिस वायर इज हैविंग एलोंगेशन ऑफ डेल्टा एल डी या स्मॉल एल इंटू डी, यहाँ पे क्या है एल इंटू सी, यहाँ पे एल इंटू बी, एंड यहाँ पे क्या है एल इंटू ए, सो मैक्सिमम एलोंगेशन इज, दिस इज मैक्सिमम एलोंगेशन, और यहाँ पे बोला है थीनेस्ट वायर,
थिनेस्ट का मतलब होता है बेसिकली इन टर्म्स ऑफ डायामीटर, जो बहुत पतला वायर, पतला वायर कब होगा जिसकी इलांगेशन सबसे ज़्यादा होगी, जिसकी इलांगेशन सबसे ज़्यादा, दैट वन इज द थिनेस्ट वायर। ऑलराइट, सो इसका मतलब क्या है, सबसे ज़्यादा इलांगेशन किसका है, ए वायर का, सबसे ज़्यादा इलांगेशन ए वायर का है, जिसका जितना ज़्यादा इलांगेशन होगा वो क्या होगा, उसमें उतना पतला उसका डायामीटर होगा। सो ऑप्शन ए ओ ए, अगर यहाँ पे अगर हम बात करें तो ओ ए कर्व रिप्रेजेंट दी थिनेस्ट वायर। सो कंटिन्यूड विद नेक्स्ट प्रॉब्लम। सो इन कंटिन्यूएशन विद क्वेश्चन नंबर 8 जो कि 2015 में आया हुआ है, क्या कह रहा है, अ मेटल रॉड ऑफ लेंथ कैपिटल एल क्रॉस सेक्शन एरिया कैपिटल ए, यंग्स मॉडुलस इज वाई, कोएफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन इज अल्फा, हीटेड टू टी सेंटीग्रेड, द वर्क डन डेट कैन बी परफॉर्म्ड बाय द रॉड व्हेन हीटेड बाय द रॉड व्हेन हीटेड। ऑलराइट, क्या चार ऑप्शंस दिए थे, तो आपको वर्क डन बेसिकली क्या है, वर्क डन इज नथिंग बट हाफ इंटू स्ट्रेस मल्टीप्लाइड बाय स्ट्रेन। ऑलराइट, अब यहाँ पे स्ट्रेस ओवर स्ट्रेन, यहाँ पे सब कुछ वैल्यू दिया है, स्ट्रेस को इलिमिनेट करना है, तो स्ट्रेस बराबर क्या हो जाएगा, हाफ इंटू स्ट्रेन। सो स्ट्रेस कैन बी रिटेन एज दैट इज वाई इज इक्वल टू स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन, तो स्ट्रेस कैन बी रिटेन एज वाई इंटू स्ट्रेन, दैट इज वाई इंटू स्ट्रेन। ऑलराइट, अब यहाँ पे वर्क डन की बात कर रहा है, वर्क डन पर यूनिट वॉल्यूम की हम चर्चा कर रहे हैं, वर्क डन पर यूनिट वॉल्यूम ऐसे समझें, वर्क डन पर यूनिट वॉल्यूम, और वॉल्यूम अगर क्रॉस सेक्शन एरिया ए है, लेंथ एल है, तो दिस कैन बी रिटेन एज हाफ इंटू स्ट्रेस, हाफ इंटू स्ट्रेन लिख लें पहले, इंटू यहाँ पे आपके पास क्या है, स्ट्रेस, स्ट्रेस इज नथिंग बट वाई इंटू स्ट्रेन, या इसको स्ट्रेस इन टर्म्स ऑफ दिया है आपके पास, यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए इंटू एल हो जाएगा, ए इंटू एल डेट इज वॉल्यूम से मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाइड बाय स्ट्रेस। अब यहाँ पे स्ट्रेस के बारे में अगर हम देखें तो वाई इंटू स्ट्रेन होगा, वाई इंटू स्ट्रेन, तो अगर y इंटू स्ट्रेन स्ट्रेस को इलिमिनेट कर दें तो y इंटू स्ट्रेन कैन बी ये ऐसे लिखा जाएगा, हाफ इंटू स्ट्रेन, स्ट्रेस को क्या लिख दिया, y इंटू स्ट्रेन, तो y इंटू स्ट्रेन मल्टीप्लाइड बाय स्ट्रेन, तो y इंटू स्ट्रेन का स्क्वायर, स्ट्रेन का स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाय a इंटू एल। अब ये यहाँ पे थर्मल एक्सपेंशन का एक बेसिक कॉन्सेप्ट आपने पढ़ा होगा, जो डेल्टा एल बाई एल होता है, अल्फा डेल्टा टी होता है। सो डेल्टा एल बाई एल इज नथिंग बट इसको क्या बोला जाता है, स्ट्रेन बोला जाता है। अब ये बराबर किसके होता है, अल्फा डेल्टा टी के बराबर होता है। तो अगर यहाँ पे डेल्टा एल बाई एल का स्क्वायर करूँ तो इसका मतलब अल्फा डेल्टा टी का स्क्वायर करना पड़ेगा, तो यहाँ पे क्या वैल्यू आ जाएगी, अल्फा स्क्वायर डेल्टा टी स्क्वायर, अल्फा स्क्वायर डेल्टा टी स्क्वायर इंटू वाई इंटू ए। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन अपना दिख रहा है जहां अल्फा स्क्वायर टी स्क्वायर है, यहां भी अल्फा स्क्वायर टी स्क्वायर है, तो ये दोनों अल्फा स्क्वायर टी स्क्वायर बी और सी दिख रहे हैं, ओवरऑल क्या दिख रहा है, ए इंटू एल। सो ऑप्शन बी अपना क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो बेसिक कॉन्सेप्ट जो इस क्वेश्चन से समझना था वो ये समझना था, डेल्टा एल बाई एल इज नथिंग बट अल्फा डेल्टा टी, इसको बोला जाता थर्मल स्ट्रेन बोला जाता है, क्या बोला जाता है, थर्मल स्ट्रेन। जैसे एक होता है फोर्स लगा करके स्ट्रेन, कभी कभी क्या होता है कि सपोज एक मार्कर है, अगर आपने इस पर फोर्स लगाया है तो इसमें एलोंगेशन होगा, एक तो ये कॉन्सेप्ट है कि वेट लगा के एलोंगेशन किया जाए, या फिर ऐसा हो सकता है कि इसमें टेम्परेचर हीटअप करके हीट किया जाए और इसको क्या किया जाए, एक बाउंड्री के बीच में क्या किया जाए, फिक्स्ड कर दिया जाए, तो इसमें क्या आ जाएगा, स्ट्रेन आ जाएगा। ऑलराइट, बिकॉज थर्मल एक्सपेंशन से इसमें एक्सपेंशन होगा और वो जो है फैलने के लिए अगर जगह नहीं बचेगा
तो क्या होगा, स्ट्रेन डेवलप हो जाएगा, तो रॉड टेढ़ी हो सकती है। अगर किसी ऐसे क्वेश्चन भी आ सकते हैं, सपोज एक रॉड दी है और उसको आप टेम्परेचर बढ़ा दो और रॉड जो है वो बोल देता है कि फ्री टू मूव, या फिर देयर इज नो मतलब इनके बीच में कोई इसको फिक्स नहीं कर रहा है, फ्री टू मूव है दोनों में, तो वहाँ पे स्ट्रेन की वैल्यू क्या आ जाएगी, डेल्टा एल बाई एल क्या हो जाएगा। उसके लिए क्या है डेल्टा एल, मतलब क्या कोई स्ट्रेन होगा डेल्टा एल बाई एल, डेफिनेटली होगा, लेकिन स्ट्रेस क्या डेवलप हो जाए, स्ट्रेस इज ज़ीरो बिकॉज इसको कोई रोक नहीं रहा है, ये फ्री टू एक्सपेंड है। ऑलराइट, तो इस तरीके से क्वेश्चन आ सकते हैं एमएससीईटी में। सो लेट अस डिस्कस विद नेक्स्ट प्रॉब्लम। एमएससीईटी वाले बच्चों थोड़ा मेहनत दम लगा दो, अभी एग्जाम देखो जुलाई के आसपास बोला जा रहा है, अगर सब कुछ सिचुएशन ठीक रही तो। यहाँ पे बोला गया है कि सेम ऐसे ही कॉन्सेप्ट है, टू वायर जो कि 2016 में आया हुआ है, टू वायर हैविंग सेम लेंथ, लेंथ शुड बी सेम एंड मटेरियल शुड बी सेम, आर स्ट्रेस्ड बाय सेम फोर्स, फोर्स शुड बी सेम, देयर डायमीटर आर इन द रेशियो ऑफ 1:3, देन द रेशियो ऑफ स्ट्रेन एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम फॉर दीज टू वायर्स। ऑलराइट, तो सिंपल स्ट्रेन एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम, स्ट्रेन एनर्जी, और एक क्वेश्चन कंफर्म गारंटी पिछले चार सालों से देखो बार बार यही क्वेश्चन आ रहा है, स्ट्रेन एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम, स्ट्रेन एनर्जी ये इंपॉर्टेंट है, पर यूनिट वॉल्यूम, स्ट्रेन एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम पूछा है, दिस इज स्ट्रेन एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम फॉर दीज टू वायर्स इज, सो स्ट्रेन एनर्जी नथिंग बट हाफ इंटू स्ट्रेस इंटू स्ट्रेन, हाफ इंटू स्ट्रेस इंटू स्ट्रेन। अब स्ट्रेन एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम पूछा है, सिंपल वही कॉन्सेप्ट लगाना है, डायामीटर का रेशियो दिया है यहाँ पे, सेम फोर्स है तो यहाँ पे क्या लिखा जा सकता है, हाफ इंटू स्ट्रेस की जगह पे फोर्स अपान एरिया। ऑलराइट, स्ट्रेन, स्ट्रेन इज नथिंग बट आपके पास क्या हो जाएगा, स्ट्रेन के बारे में, स्ट्रेन मतलब डेल्टा एल बाई एल। सो स्ट्रेन की यहाँ पे अगर हम देखें तो हमें पता है कि डेल्टा एल क्या होता है, डेल्टा एल इज नथिंग बट एफ एल ओवर ए ई या एफ एल ओवर ए इंटू वाई, तो डेल्टा एल बाई यहाँ से एल डिवाइड कर दें तो एफ अपान ए इंटू वाई हो जाएगा। तो यहाँ पे दिस कैन बी रिटेन एज स्ट्रेन, स्ट्रेन कैन बी रिटेन एज एफ बाई ए डिवाइडेड बाई वाई। तो यहाँ पे ये क्या है आपके पास, फोर्स अपान एरिया, ये स्ट्रेस है, दिस इज स्ट्रेस का स्क्वायर। और यहाँ पे एक चीज़ और भी देखी जा सकती है, वाई के जगह पे यहाँ पे स्ट्रेस हमने लिख दिया फोर्स अपान एरिया, यहाँ पे स्ट्रेन दिया है तो ये वैल्यू क्या हो जाएगा, हाफ इंटू फोर्स अपान एरिया का होल स्क्वायर डिवाइडेड बाई वाई दिया है। अब वाई के बारे में क्या लिखा जा सकता है, वाई, वाई इज बेसिकली यंग्स मॉडुलस, यंग्स मॉडुलस क्या है, स्ट्रेस ओवर स्ट्रेन है, दिस इज स्ट्रेस ओवर स्ट्रेन। सो आइदर यंग्स मॉडुलस इज सेम, अब यहाँ पे सब कुछ यंग ये दिया है, पर यूनिट वॉल्यूम दिया है, एनर्जी स्टोर्ड पर यूनिट वॉल्यूम, सिंपल क्या है, फोर्स भी सेम है, क्रॉस सेक्शन एरिया पे डिपेंड करेगा, यहाँ पे एरिया डिपेंड करेगा, फोर्स सेम है, यंग्स मॉडुलस सेम है, तो सब कुछ वन अपान एरिया का स्क्वायर इस पे डिपेंड करे। अब एरिया क्या है, डायामीटर पाई बाई फोर डी स्क्वायर होता है, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, यंग्स एनर्जी स्ट्रेन एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम फॉर दी स्मॉल टू लार्जर डायामीटर, तो यहाँ पे हम इसको यू से रिप्रेजेंट कर देते हैं, फॉर स्मॉल टू लार्जर डायामीटर इज नथिंग बट पाई बाई फोर, यहाँ पे एरिया का स्क्वायर मतलब वन बाई डी स्क्वायर। अब ये डी ऑफ शॉर्टर अगर यहाँ आप देखें तो यहाँ पे डी ऑफ लार्जर अपॉन डी ऑफ शॉर्टर,
का होल स्क्वायर। अब डी ऑफ लार्जर क्या है, डी ऑफ लार्जर मतलब तीन, तीन का स्क्वायर बटे एक का स्क्वायर, तो अपने पास आंसर क्या हो जाएगा, तीन का स्क्वायर नौ, एक का स्क्वायर एक, तो नाइन बाई वन, नाइन रेशियो वन, ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। सिंपल ये बेसिक कॉन्सेप्ट था, यही यूज कर, और कम से कम ये चार से पाँच बार आया है पिछले सात आठ सालों में, कम से कम देखें 2011 में भी पूछा, 12 में पूछा, 13, 14, इवन 16, 17 तक भी पूछा ये वाले प्रॉब्लम, ठीक। सो इन क्वेश्चन नंबर 10, अ मेटल रॉड ऑफ लेंथ ए क्रॉस सेक्शन एरिया ए इज हीटेड थ्रू द टी सेंटीग्रेड, व्हाट इज द फोर्स रिक्वायर्ड टू प्रिवेंट द एक्सपेंशन ऑफ द रॉड ऑफ द लेंथ वाइज। सो लेट अस सॉल्व दिस प्रॉब्लम, जो कि 2017 में आया हुआ है, मतलब इससे क्वेश्चन एक तो कन्फर्म है, कन्फर्म क्वेश्चन है, मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड से एक क्वेश्चन कन्फर्म रहता है। ऑलराइट, तो यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे डेल्टा एल के बारे में अगर उसका टेम्परेचर राइज किया जा रहा है तो डेल्टा एल बाई एल बराबर अल्फा डेल्टा टी, जैसा कि आप जानते हो, तो डेल्टा एल कैन बी रिटेन एज एल अल्फा डेल्टा टी। सो दिस इज इक्वेशन नंबर वन। अब यहाँ पे y क्या होता है, y नथिंग बट f इंटू एल नॉट इनिशियल एक्सपेंशन प्लस a इंटू डेल्टा l, a इंटू डेल्टा l, ऑलराइट। अब यहाँ पे डेल्टा l नॉट के जगह पे फाइनल जो भी लेंथ आ रही है इसकी, तो y कैन बी रिटेन एज f बाई a एंड दिस इज इक्वल टू l L0 1 प्लस अल्फा डेल्टा टी, अल्फा डेल्टा टी डिवाइडेड बाई डेल्टा L। अब यहाँ से दोनों बराबर कर लेंगे चूंकि ये और ये क्वांटिटी बराबर हैं, सो दिस कैन बी F इंटू एल नॉट 1 प्लस अल्फा डेल्टा टी डिवाइडेड बाई A डेल्टा Y, डेल्टा L यहाँ से निकाल लें तो डेल्टा L कैन बी रिटेन है, जहाँ पे Y डिवाइड हो जाएगा, ये भी डेल्टा L है और ये भी डेल्टा एल है, तो ए इंटू वाई कैन बी रिटेन एज एल अल्फा या एल जीरो अल्फा डेल्टा टी। अब ये इसमें से आपसे पूछा था कि यहाँ पे देखें एफ नॉट एल नॉट कैंसिल हो जाएगा, सो यहाँ से फोर्स की वैल्यू पूछा था, तो फोर्स बराबर क्या हो जाएगा, फोर्स इज नथिंग बट ए इंटू वाई अल्फा डेल्टा टी डिवाइडेड बाई वन प्लस अल्फा डेल्टा टी, वन प्लस अल्फा डेल्टा टी। सो इन दिस वे दिस ऑप्शन वुड बी द करेक्ट वन। सो मेरे प्यारे बच्चों, अगर हम देखें पिछले 10 सालों की एनालिसिस में, 2007 से 2017 तक अगर हम देखें, तो पिछले 10 सालों में मान चले हर साल एक से दो क्वेश्चन आए हैं, किसी किसी साल दो दो क्वेश्चन हैं, तो ये जो चैप्टर है बहुत इंपॉर्टेंट है, बस आप अच्छे से इसको रिवाइज करें। कहीं पे भी दिक्कत हो रही है आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, चैनल पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको व्हाट्सएप नंबर भी दिया है, कमेंट भी कर सकते हैं। अगर आप MSCET की तैयारी कर रहे हैं तो ये आपके लिए अच्छा प्लेटफॉर्म है, तो आप अपने दोस्तों को भी बोलें इसके लिए कि MSCET के जो आपके दोस्त साथ में तैयारी कर रहे हैं, तो ये आपको मतलब एक बेस्ट प्लेटफॉर्म बोल सकते हैं। और कहीं पर भी डाउट हो तो आप पूछ भी सकते हैं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, तो चैनल को सपोर्ट ज़रूर करें। तो आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू ऑल ऑफ़ यू।